आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ खांसी के लिए एक घरेलू जो होम रेमेडी है वो। ये देखिए, ये लौंग है, तो इसको मैं तवे पर इस तरह से भून लूँगी। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ खांसी के लिए एक घरेलू जो होम रेमेडी है वो। ये देखिए, ये लौंग है, तो इसको मैं तवे पर इस तरह से भून लूँगी। तवे पर ही हमें भूनना है। और ये देखिए, ये इस तरह से फूल कर कैसे हो गई हैं, तो ये भुन गई हैं। इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पर भूनेंगे धीरे धीरे। और ये मैं शेयर आपके साथ क्यों कर रही हूँ, रीज़न है इसका, मौसम चेंज हो रहा है, वायरल बहुत हो रहा है, प्लस आप देखिए कि कोल्ड, फीवर और आपकी ये जो खांसी है ये बहुत होती है। तो ये आपको कोल्ड में, फीवर में, खांसी में, हर चीज़ में फ़ायदा देगी। स्पेशली ये आपको कोल्ड में और खांसी में बहुत फ़ायदा देगी। तो इसको हमें क्या करना है, ये हमने लौंग ली है, ठीक है। लौंग हम लेंगे। एक तो जो होम रेमेडी है वो लौंग से तैयार होगी, और एक होम रेमेडी है वो तैयार होती है छोटी हरड़ बोलते हैं हम उसे। यदि आपको लौंग से फ़ायदा ना मिले तो आप लौंग के बाद पहले आप लौंग ही ट्राई कीजिएगा। यदि लौंग से फ़ायदा ना मिले फिर आप छोटी हरड़ ट्राई कीजिएगा। 110% आपकी खांसी चली जाएगी। इस प्रोसीजर सेम रहेगा, आप लौंग लीजिए या छोटी हरड़, बट प्रोसीजर है वो सेम रहेगा। तो यहाँ मैंने लौंग ली है, ये देखिए लौंग भून ली है। और अब हम इसे एक प्लेट में अलग कर लेंगे जिससे कि ठंडी हो जाए। ठंडी होने के बाद हम इसे पीसेंगे, उसके बाद हम इसे तैयार करेंगे। ये देखिए, ये लौंग जो है ठंडी हो चुकी है। ये लगभग 20 से 25 लौंग हैं, तो ये ठंडी हो चुकी है। आप इसको या तो जो अदरक कूटने का होता है पत्थर का, उसमें इसको पीस लीजिए लौंग को, या फिर इस तरह से। ये देखिए मेरे पास वो नहीं है, तो मैं क्या कर रही हूँ, इस तरह से इस पर रख कर, और ये जो बेलन है ना, मैं इससे इसे महीन कर लूँगी। ये थोड़ा फिसल रहा है, तो इसके नीचे हमें क्या करना है, कुछ लगा लेना है इस तरह से। अब ये फिसलेगा नहीं। ये देखिए, ये महीन हो गया है बिल्कुल। दिखा देती हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये बिल्कुल महीन हो गया है। दरदरा भी कोई नुकसान नहीं करता है, बट जहाँ तक हो सके आप इसको थोड़ा महीन पीसिए। और इसको हम क्या करेंगे, आपको यदि लौंग से आराम ना मिले तो जो छोटी हरड़ बोलते हैं, जैसे हम छोटी छोटी होती है, उस पर कांटे जैसे होते हैं, आप वो लीजिए, लेकिन उसकी क्वांटिटी कम लीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है। तो लौंग की जगह आप उसको लीजिएगा। अब देखिए, ये लगभग 20 से 25 लौंग थी। और अब हम क्या करेंगे, इसमें शहद, इसमें हम शहद ऐड कर देंगे। इतनी लौंग में हमें कम से कम 2 चम्मच शहद ऐड कर देना है। और इसको हम इस तरह से मिला लेते हैं। ये तैयार हो गया, लेकिन ये हमें लेना कब है, जैसे आप सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम ले सकते हैं। और लेना कितना है, आपको एक बार में कम से कम इतना, आधा चम्मच या आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा लेना है। 3 टाइम आप ले सकते हैं, लेकिन आप किसी भी टाइम लीजिए। नियम क्या है, इसको लेने के बाद आप बस इसको जैसे हम सिरप पीते हैं ना, उस तरह से इसको चाट कर पी लेना है। इसको लेने के बाद पानी नहीं पीना है, कुछ भी नहीं पीना है। तो नाइट में ये बहुत ज़्यादा आराम करता है। आप इसको नाइट में पीकर लेकर इस तरह से सो जाइए, और पानी वगैरह मत पीजिए। आप देखिएगा कि आपकी खांसी जो है वो चुटकियों में गायब होती है, और आपको कोल्ड में भी बहुत आराम मिलेगा। इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये जो होम रेमेडी है ना, इतने गजब की है। मेरे मन में आया
कि मैं लाइए शेयर करती हूँ, बिकॉज़ इस टाइम वायरल चल रहा है और मैं सर्दियों में तो अक्सर ये बना के रखती हूँ। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए। और जल्दी मुलाकात होगी आपसे एक नई वीडियो में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।